अरे मालिक, तुम्हारे पैर से कितनी बदबू आ रही है। जल्दी से तू मेरे पैर धुल दे। ठीक है मालिक, मैं आपके पैर धुलता हूँ। हो गया मालिक। चल टॉमी, जल्दी से तू टब में मछली डाल दे टॉमी। अरे वह इस मछली को डालकर कितना मजा आ रहा है। मालिक, मैं इस टब में मछली डाली और आपके पैर की बदबू की वजह से मछली भी मर गई। टॉमी, मेरे पैर के लिए एक मशीन ऑर्डर कर दे। ठीक है मालिक, मैं आपके लिए एक मशीन ऑर्डर करता हूँ। अरे जल्दी ला मशीन। ये लो मालिक। अरे मालिक तो गया। और आप भी इस वीडियो को एक लाइक कर दो।